Good afternoon, sir. Sir, I extend my heartiest welcome to our sir. Who has taken a time from the beach to come to Patiala. Other bushmen who have carried out the free duty during the pandemic caused by COVID-19. Sir, may I take this opportunity to thank you, sir, for showing large handedness for extending hospitality support during such testing time, sir. Sir, may I take Sarah King, or the Krishna Jahaga, yes, sir, some may tell you what we are sanctioning karate in the first day. पहला असी एज अ सिटीजन हटाया
ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਐਜ਼ ਅ ਪੁਲਿਸ ਆਫਿਸਰ ਜਦੋਂ ਡੈਵਲਪ ਸੀ ਉਹ ਬੜੀ ਵੱਡਾ ਚੈਲੰਜ ਸੀਗਾ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਚੈਲੰਜ ਸੀ ਆਪਾਂ ਬਾਰਡਰ ਸੂਬਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਸੋ ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਟੋਟਲੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਚੈਲੰਜ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਮਤਲਬ ਇਟਸ ਅ ਗਲੋਬਲ ਚੈਲੰਜ ਇਟਸ ਅ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਸਪੈਨਿਸ਼ ਫਲੂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ ਕੋਈ ਪਲੇਗ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਕੋਈ ਬੰਗਾਲ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਪਲੇਗ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕਈ ਸੌ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸਪੈਨਿਸ਼ ਫਲੂ ਦੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ ਹਿਸਟਰੀ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਫੈਕਟ ਕਰੇਗੀ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਐਸ ਫਰੰਟਲਾਈਨ ਵਾਰੀਅਰਸ ਐਂਡ ਦ ਵਰਕਰਸ ਵੀ ਵਿਲ ਹੈਵ ਟੂ ਫੇਸ ਦਿਸ ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਇਟਸ ਅ ਗਲੋਬਲ ਥਿੰਗ ਤੁਸੀਂ ਫੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਫੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਫੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਫੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਲਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਚੈਲੰਜ ਹੈ ਸੋ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਗ੍ਰੇਟ ਚੈਲੰਜ ਐਂਡ ਯੂ ਨੋ ਆਪਾਂ ਵੱਡੀ ਪਾਈ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਾਵਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗੀਆਂ ਆਪਾਂ ਵੀ ਆਰ ਯੂਨੀਕਲੀ ਪਲੇਸਡ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਰੱਬ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਬਣਾਇਆ ਇਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਸੇਵਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਦੇਖੋ ਪਿੱਛੇ ਜਤਿੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲਸ ਨਾਲ ਵੀ ਲੜਦੇ ਹਾਂ ਦੂਸਰਾ ਸਿੱਖਾ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਪੈਪਰ ਫੜੇ ਪਟਿਆਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਪਿੱਛੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਫੜੇ ਆਪਾਂ ਹਿਜ਼ਬੁਲ ਮੁਜਾਹਿਦੀਨ ਵਾਲੇ ਫੜੇ ਕੁਛ ਗੈਂਗਸਟਰ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਫੜੇ ਗਏ ਹੈਗੇ ਆ ਥੋੜ੍ਹੇ ਆਪਣੇ ਦੂਸਰੇ ਕੋਲੀਗਸ ਨੇ ਕਿਸੇ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਨੇ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਕਿਸੇ ਏ ਐੱਸ ਆਈ ਨੇ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਾਕੇ 'ਤੇ ਸੈਵਨ ਉਹ ਬੰਦਾ ਫੜ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਹਿਜ਼ਬੁਲ ਉੱਥੋਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ 29 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਲੈ ਮਤਲਬ ਸਕੂਟਰ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਪੈਟਰੋਲਿੰਗ ਪਾਰਟੀ ਸੀ ਰਾਤੀ 11:30 ਵਜੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ 23 ਅਪ੍ਰੈਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸੋ ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਆਪਣੇ ਅਤੇ ਰਾਤੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਹੈ ਸਭ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੋ ਮੈਂ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ 5-10% ਤਬਕਾ ਹੈ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਵੀ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਾੜੇ ਅਨਸਰ ਹੈ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਅਨਸਰ ਹੈ ਅੱਤਵਾਦੀ ਹੈਗੇ ਹੈ ਉਹ 10% ਕਹਿ ਲਓ 5% ਕਹਿ ਲਓ 10% ਕਹਿ ਲਓ 15% ਕਹਿ ਲਓ ਅਤੇ ਜੇ ਚਲੋ ਆਪਾਂ 85% ਮੰਨ ਲਈਏ 80% ਮੰਨ ਲਈਏ ਉਹ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੰਗਾ ਕੋਈ ਘੱਟ ਚੰਗਾ ਹੈ ਕੋਈ ਲੇਕਿਨ ਹਰ ਆਦਮੀ ਅਮਨ ਪਸੰਦ ਹੁੰਦਾ ਮਤਲਬ 80-85% ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਹੈ ਕਿਸੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਤੇ ਹੋਣ ਕਿਸੇ ਫਿਰਕੇ ਤੋਂ ਹੋਣ ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਮਤਲਬ ਚੰਗੇ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਹੈ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਚਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਵਿਚਰੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਡੀ ਸੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆਈ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਕੁਛ ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਰਫਿਊ ਲਾਤਾ 23 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਸੋ ਜੇ ਆਪਾਂ ਖਾਣਾ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਬਾਹਰ ਦੇ ਭਾਈ ਪੈ ਕੋਈ ਯੂਪੀ ਤੋਂ ਆਇਆ ਕੋਈ ਬਿਹਾਰ ਤੋਂ ਬੈਠਾ ਕੋਈ ਝਾਰਖੰਡ ਤੋਂ ਬੈਠਾ ਹੈ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਘਰ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੋਈ ਸੜਕਾਂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈਗੇ ਹੈ ਸੋ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਹੀ ਬਸ਼ਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੈ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਘਰ ਬਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਅਸਰ ਰੂਪ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਕੋਈ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਛ ਐਨ ਜੀ ਓਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮੋਬਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਸਿਸਟਮ ਸੈੱਟ ਕੀਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਸਪਲਾਈ ਚੇਨਸ ਇਸੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕਮੋਡਿਟੀਜ਼ ਡਿਲੀਵਰੀ ਚੇਨਸ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਸੋ ਯੂ ਗਾਇਜ਼ ਹੈਵ ਡਨ ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਮਿਸਾਲ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਜਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਚੈਲੰਜ ਸੀ ਈਚ ਵਨ ਆਫ ਯੂ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੱਸ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਬੈਠੇ ਮਤਲਬ ਆਲ ਆਫ ਯੂ ਹੈਵ ਮੀਨੂੰ ਗੋਨ ਮੱਚ ਬਿਯੋਂਡ ਆਲ ਆਫ ਯੂ ਐਂਡ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਬਿਕੋਜ਼ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਈ ਟੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਐਸ ਐਸ ਪੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਿਪਲਨ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਦਤ ਹੈ ਆਪਾਂ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨਸ ਮੰਨੀ ਵੀ ਹੈ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਡਿਸਿਪਲਨ ਸੈਂਟਰ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਦਿਲੋਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸੰਤਾਪ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਅਖਿਆਈ ਨੂੰ ਔਰ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਮਿਸ਼ਨਰੀ ਮੋਡ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਮੰਨ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਿਲੋਂ ਖਾਹਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿਚਰ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇੰਨੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਜਨਰੇਟ ਹੋਈ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਲਈ
दूसरे अपना समाज के बीच कोई अपना बथेरे लोग है, पोलिटिकल लोग है, मिनिस्टर लोग है, अपने एमएलए से बाहर है, दूसरे लोग है। मेरा ख्याल कोई ऐसा बंदा नहीं आज की डेट पंजाब के दिल को अपनी पार्टी है जोड़ा अच कह रहा है कि मतलब कि पंजाब पुलिस चंगी हैगी है कि उन्होंने बहुत जबरदस्त काम किया है। सो वो सेहरा थोनू लोगों को जाता है कि थोड़े काम से मैं की है, मैं कुछ नहीं, मैं डीजी हो सकता, मैं अज मैं डीजी है इतने, लेकिन जो मैं डीजी है थोड़े करके हैं जो वधिया काम किया है, जो पंजाब पुलिस की वाहवा हो रही है, अपना सरकार भी हो रही है, सीएम साहब भी हो रही है, दूसरा है। सो वो दैट इज ऑल बेस्ड ऑन द ग्रेट वर्क विच इज डन बाय ईच वन ऑफ यू। अपनी लाइफ में रिस्क पाया, तुम घर घर जाने हो, अपने अपने फैमिली जाने हो, तुम लोगों सवाल करते हो, मतलब यू नो यू कम इन क्लोज कॉन्टैक्ट। सो यू हैव पुट योर सेल्फ इन रिस्क, यू हैव पुट योर फैमिली इन रिस्क, बट एंड यू हैव ऑल एक्सेल्ड, मतलब तुम बियॉन्ड ऑल ऑफ ड्यूटी, मतलब चलो आप अपना काम तो करना ही है। सो वो बहुत सलाह हुई है एंड तुम सारे पूरे प्रशंसा के पात्र है। I mean, I am grateful to each one of you. And मैं ये भी विश्वास करता हूँ कि जिहड़ा तुसीं मेहनत करते हो, चंगा काम करते हो, यू नो रब कोई देखे ना देखे, हो सकता मैं ना देखता वा हाँ, मैं सब का नहीं पता हूँ, इतने जो आप पंजाब बंदे बैठे हैं। सो आई मे नॉट नो, आई मे नॉट सी, लेकिन जोड़ा वाहगुरु रब अल्लाह जो उपर बैठा है वो देखता इतना चंगा काम है, वह नोटिस लगता है तो थोड़ा वापस आएगा। जरूरी नहीं कि उन्हें अच्छा चंगा काम किया कल वापस आ जाना है कि परसों चौथे आ जाना है, लेकिन किसी ना किसी शेप के बीच वो थोड़े को आएगा और दुगना तिगना दस गुना होकर थोड़े को वापस आएगा। ये मैं विश्वास है मैं हूँ, मैं अपनी जिंदगी भी देखे, अपने करियर भी देखे। सो कोई चंगा काम आप करते हैं वो कदे अनदेखा नहीं जाता। सो यू विल फील वी आर ऑल वेरी फॉर्चुनेट पीपल एंड वी हैव टू बी ग्रेटफुल टू गॉड। और किसी बहुत बढ़िया काम किया है एंड बियॉन्ड कॉल ऑफ ड्यूटी जिन्हें मैं कहा। सो ये काम तो आप करते रहना, जो 10-15% है उन्होंने तो आप बुरे बंदे आप पूरा उन्होंने भी आप पूरा उन्होंने देखना है, आप कानून के नाल पूरे दायरे में रह गए, जो कुछ आप करना आप थोड़ी करना हूँ। असं अतवाद में जो सूँ उ करना पड़ा वो भी किया, तगड़े होकर किया, देश के लिए किया, देश को बचाने लिए किया, सानू उसके भी फर्क है जो हूँ किया। एक होर आप चेहरा लोगों के सामने आप रखे है, सिर्फ वह भी सानू फकर है, मेरे थोड़े सब से बहुत मान है, बहुत फकर है। तुम पंजाब पुलिस की इमेज को मतलब एक नवा एक चेहरा अगर प्रोजेक्ट किया है, थोड़ा सब का आ गया, मैनू भी इस चीज़ का मजा आया, मैं लगता है कि थोनू भी सब को मजा आएगा और आया रहेगा। मतलब जो इमेज बन के आ रही है, मतलब थोनू भी लोगों की इन वो आ रही है, थोड़े परिवारों को भी आ रही होगी, बच्चों को भी आ रही होगी, जिते जो चंगा काम कर रहा है अल्टीमेटली उस आप सारा आपू अपनी इमेज में सारे इट कम्स बैक टू ईच वन ऑफ अस, टू आर फैमिलीज, टू आर चिल्ड्रन एंड एवरीथिंग। सो आई एम ग्रेटफुल टू मैं सब का सब का शुक्रगुजार हाँ कि चीज यू रोज अप टू द चैलेंज एंड यू आई मीन डिलीवर्ड मोर दैन तो एक्सपेक्टेड जो सी सरकार तो ने एक्सपेक्ट किया होना, समाज ने एक्सपेक्ट किया होना, मैं एक्सपेक्ट किया होना, तो सारे ने मतलब यू हैव गॉन मच मच बियॉन्ड जिसी वो करके मिसाल कायम की है। तो पंजाब से भी सलाह हो रही है, पंजाब के बाहर हो रही है, पूरे देश में हो रही है। सो थैंक यू वेरी मच एंड हले ये लड़ाई देखो ये लंबी हैगी है, आप ध्यान चलना है, अपनी सेहत का ख्याल रखना है, कोई अपन कोई सिमटम जानते हैं उसका भी अपना ख्याल रखना है, अपने परिवार का भी वो रखना है। सो ये लड़ाई जी है मतलब आप लकी रहे हैं, सिचुएशन अपनी अंडर कंट्रोल है, जिम्मे आप रोकनी का हो रही है, ये केसिस बद भी सकते हैं, होर चीज़ा भी हो सकती है। सो वी हैव टू बी केयरफुल, तो आप केयरफुल रह के चलना पेगा, कदों तक वैक्सीन आती है, ये जी बीमारी है, बीमारी कोई ऐसी बीमारी नहीं कि स्पेशली फॉर यंग पीपल, जो बंदे 70 एंड अबव है उन्होंने ज़्यादा औकड़ हैगी है, उन्होंने ज़्यादा मुश्किलें हैं। अदरवाइज मतलब दिस इज समथिंग, इट इज़ लाइक अ फ्लू, जिम्मे अपन
जुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, उस किस्म की चीज़ है। बट जल्दी मेडिकल ट्रीटमेंट लेना जरूरी है। जे मतलब उन्होंने अनडिठे ना करो, कोई खंघ हो गई, कोई दूसरा कोई लॉस ऑफ स्मेल है, दूसरा चीज़ें हम बक्सा बना भी मैं हॉस्पिटल भी जाके आए, कुछ चीज़ें उतर भी गलबात हुई है, थोड़ा मतलब मेडिकल चेकअप्स हो गए। दूसरा तो उन्होंने अनगहले ना करो जो थोड़ू या थोड़े परिवार को या बच्चों को वो चीज़ हैगी है। सो अर्ली वॉर्निंग, सो अर्ली मेडिकल ट्रीटमेंट, सो ऑल दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सो उस चीज़ का आपको ख्याल रखना पैना। सो अपना ख्याल रखो, डाइट ठीक रखो, थोड़ा तो बहुत कुछ थोड़े एस एस पी जबान ने अपने अपने जिले ने कोई फल फ्रूट मेडिसिन किसी चीज़ की कोई विटामिन किसी चीज़ की कमी नहीं रखी, सब ने बढ़ चढ़ के काम किया। और थोड़े एस एस पी साहब का बहुत आई जी साहब वेलफेयर ओरिएंटेड है और पटियाला पुलिस ने तो स्पेशली आफ्टर दैट अपन जो 12 अप्रैल इशू आया सी जो सब्जी मंडी वो अपने ए एस आई रणजीत सिंह का बाथरूम कटिया गया सी। सो उन्होंने आप मतलब वाहगुरू की मेहर हुई, पूरा हाथ भी ठीक हो गया, आगे गया अपना पी जी आई स्टिचिंग वगैरह पूरी है ठीक हो गई है। वाहगुरू मेहर करेगा 6 महीने के आप उम्मीद है कि 80% 90% तक उसका हाथ काम कर लग जाएगा। सो किसी लोगों ने सब ने उन्होंने आप देखो मतलब पूरे दुनिया के आप एक सिंबल बनाता कि साढ़े जे कोई साढ़े न कोई मतलब इस तरह पेश आएगा सो असी मतलब असी सारे एक मुख खड़े आप खड़े ही हैं पंजाब पुलिस जी अपनी 80,000 फोर्स है पूरा मतलब पूरे कंट्री के 8-10 करीब 7-8 डी जी पीज ने अपना नेम प्लेट बदलिया, उन्होंने फोर्स ने बदलिया, कमिश्नर्स ने बदलिया, अपने मुलाजमान ने बदलिया, फोटो भेजियां मैनू भेजियां और सब कुछ किया। सो पब्लिक ने किया, सो बहुत सारी गुडविल आप जनरेट की है। ये गुडविल को आप बरकरार रखना है और मैं पूरी उम्मीद है कि जिन्हें का तुम काम कर रहे हो गुडविल होर बधे। पंजाब पुलिस एक बहुत जबरदस्त फोर्स है, एक बड़ी जानबाज फोर्स है, एक बड़ी बहादुर फोर्स है और आपकी जी ट्रेडिशन है अपनी हिस्ट्री है वो आप कायम रखना। आप दिल्ली पुलिस पुलिस नहीं है, कोई यूपी देखो कोई दूसरे थान को देखो बंद जान ही नहीं होती मतलब यू का और मैनू। सो इट इज़ ओनली मतलब फोर्स ने पंजाब पुलिस को बहुत पुराना देखा कि कदे थोड़ू दे नेवर लेट यू डाउन, मैं ये कहता रहा हूँ, मेरा विश्वास है थोड़ी लीडरशिप जो वधिया होएगी फोर्स थोड़ू किसी 10 मंगोगे फोर्स थोड़ी 50 देगी 100 देगी। एंड दिस इज माई आई हैव सीन दिस हैपन, मैं तजर्बा है मेरा है और मैं पूरा विश्वास है। सो थैंक यू वेरी मच एंड ऑल द वेरी बेस्ट। जय हिंद सर। इन्होंने अधिकारियों और कर्मचारियों के नाम पढ़े जाएंगे वो माननीय डी जी पी साहब पासों अपना सम्मान चिन्ह हासिल करेंगे। श्री वरुण शर्मा IPS SP श्री पटियाला, श्री नवनीत सिंह IPS SP हेडक्वार्टर पटियाला, श्री हरमीत कुंदल PPS SPD पटियाला, श्री परमिंदर चीमा SP ट्रैफिक, डॉक्टर सजीला खान श्री योगेश शर्मा PSP वन पटियाला, इंस्पेक्टर सुखदेव सिंह इंस्पेक्टर प्रिंसिपल थानेदार हरजिंदर सिंह सुखदेव सिंह मूल जी सर सर इंस्पेक्टर सुखदेव जी सर सेवा सर कोई सामने थैंक यू।
ਇਕਪਾਲ ਸਿੰਘ ਯੈਸ ਸਰ ਸਰ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਪ੍ਰਿਆਂਸ਼ੂ ਸਰ ਯੈਸ ਸਰ ਸਰ ਲੁਕੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਪ੍ਰਿਆਂਸ਼ੂ ਸਰ ਇਹ ਸੈਲਫੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫਲੋਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਯੈਸ ਸਰ ਸੁਖਿੰਦਰ ਕੌਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਰੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ रणजीत यस सर अजय सिंह गगन सिंह यस सर जसपाल सिंह यस सर परविंदर सिंह जी सर
तरनदीप सर सही पंजाब साइबर सेल सर ने हाँ जी हो सकता है।